व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सब। मैं एंजल और आप देख रहे हो एंजल व्लॉग्स। तो गाइस देखो मेरा किचन सेट, मेरे पेपर ख़त्म हो गए तो हमने ये निकाला है। और इसमें देखो एक कप है और ये धोने के लिए देखो इसको ऊपर करते हैं, इसको ऊपर करते हैं, यहाँ को घुमाते हैं तो ठंडा आता है, यहाँ को घुमाते हैं तो गर्म, और ऐसे कर सकते हैं फिर। और गाइस ये टमाटो सॉस है और ये है सॉल्ट, ऐसे लिखा है। और गाइस देखो मैं पिलो कितना प्यारा है और इसमें अवन भी है किचन में। मेरे को ना सबसे अच्छी इसकी एक चीज लगती है। बाय गाइस।